हम लोग हमारे यहाँ 2 सोलर बोट आने का प्रावधान है। एक बोट हमारी आ गई है जिसकी उद्घाटन माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा करा दिया गया है। यह सोलर बोट 30 से 40% हमारे सोलर से चलेगी और उसके बाद बैटरी से चलेगी। बैटरी से भी चार्जिंग हो सकती है। इसको उपयोग मतलब नया घाट से लेके परिवहन के रूप में या पर्यटन में जो लोग घूमने आते हैं उसके लिए उनको यहाँ से वहाँ तक ले जाके मतलब उनको घुमाया जा सकता है। ये 30 सीटर बोटर है। इसमें 30 लोग आराम से बैठ सकते हैं। यहाँ गुप्तार घाट से नए घाट तक चलेगा। इलेक्ट्रिक है। और यहाँ बैठेंगे।